का आलम मैं क्या बताऊं तुझे, दिल का आलम मैं क्या बताऊं तुझे। एक चेहरे ने बहुत प्यार से देखा मुझे, दिल का आलम मैं क्या बताऊं तुझे। ओ मेरे सामने बैठी है मगर उससे कुछ बात ना हो पाई है। ओ मेरे सामने बैठी है मगर उससे कुछ बात ना हो पाई है। मैं इशारा भी अगर करता हूँ उसमें हम दोनों की रुसवाई है, उसमें हम दोनों की रुसवाई है। दिल का आलम मैं क्या बताऊं तुझे, दिल का आलम मैं क्या बताऊं तुझे। प्लीज़ दोस्तों, अच्छा लगे तो एक कमेंट और एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि हमारा जो जुनून है आपसे बना रहे और हम वीडियो को आपके पास अच्छे तरीके से जो है पहुंचा सकें।